अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आज एक बड़ा अच्छा पिस्टल नज़र आया तो मुझे बड़ा शौक़ हुआ कि उसको थोड़ा सा उसके बारे में एक छोटी सी वीडियो बनाई जाए। और पिस्टल क्या, वो जर्मन वॉल्थर P38 है। तो जर्मन मेटलर्जी आपको पता है बड़ी मशहूर है। आप इंजीनियरिंग उनकी मिसाल के तौर पे ऑटोमोटिव की बात करें तो मर्सिडीज़, BMW, वोक्सवैगन, ऐसे बड़े बड़े नाम। और जब आप सिर्फ मेटलर्जी और इसी नहीं, इसके अलावा वॉर मशीनरी की तरफ आते हैं तो वेपन्स बड़े मशहूर हुए उनके। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में स्पेशली फॉर एग्ज़ाम्पल कैराबिनर K98 जो माउज़र राइफ़ल थी, बहुत ज़बरदस्त मशहूर हुई। या जो उन्होंने जो बाद में राइफ़ल डेवलप की स्ट्रमगवर STD-44 गालबन, वो बहुत ज़बरदस्त हुई। फिर उसके बाद अगर आप एंटी टैंक वेपन्स की बात करें तो एंटी टैंक ग्रेनेड उन्होंने पैंजर फर्स्ट बहुत ज़बरदस्त बनाया। अगर आप टैंक्स की बात करें तो पैंजर और टाइगर टैंक्स बहुत ज़बरदस्त मशहूर हुए सेकेंड वर्ल्ड वॉर के। और जहाज़ों की बात करें तो हरमन गोरिंग ने लफ्टवाफे जब बनाई तो वो स्टूका डाइव बॉम्बर्स जो बहुत ज़बरदस्त, जो सीटी बजाते थे और एलाइज तितर बितर हो जाते थे उसकी आवाज़ सुन के। तो उनकी पूरी एक बहुत ज़बरदस्त हिस्ट्री है और वेपन्स बहुत ज़बरदस्त हैं, मेटलर्जी बहुत ज़बरदस्त है, इंजीनियरिंग उनकी बहुत एडवांस्ड है। और ये पिस्टल मुझे इसलिए मैं इससे इतना फैसिनेट हुआ कि एक हिस्ट्री इसके साथ है कि 1939 में डिज़ाइन हुआ और जर्मन आर्मी तकरीबन 2004 तक उसे यूज़ करती रही। 9mm का है, वॉल्थर P38 कॉल वॉल्थर डिज़ाइंड। और उसके बाद काफ़ी अरसे बाद पाकिस्तान आर्मी में भी गालबन कहीं ये 60s में आए थे और काफ़ी अरसे तक यूज़ होते हैं। मुझे जितना मालूमात हैं तो गालबन 8-10 साल पहले फ़ेज़ आउट होना शुरू हुए। और ऑफिशियल साइड आर्म तो नहीं थे लेकिन काफ़ी सारी सपोर्टिंग आर्म्स मैंने देखा कि लोग कैरी करते थे और बड़ी अच्छी कंडीशन में भी काफ़ी कहीं ना कहीं दरे से भी और वैसे भी आपको मिल जाते हैं। तो पिस्टल बहुत खूबसूरत है और मैं बड़ा ज़ाती तौर पे से बड़ा फ़ैसिनेट इसलिए हुआ कि उस ज़माने का डिज़ाइन पिस्टल और आजकल के तमाम पिस्टल्स के वो मुख्तलिफ स्टैंडर्ड्स को वो मीट करता है। तो चलते हैं और उस पर एक नज़र देखते हैं। थैंक यू। तो हम बात कर रहे थे वॉल्थर P38 की। पिस्टल को आप देखें तो इट्स ऑल स्टील पिस्टल है। 2 मैगज़ीन्स इसमें 8 राउंड आते हैं और ये पिस्टल है। टोटल लेंथ इसकी 8.5 इंचज़ है। 4.9 इंचज़ इसका बैरल है। ओपन स्लाइड डिज़ाइन है जिस तरह बरेटा 92 FS है। उसके बाद हाइट इसकी तकरीबन 5.5 इंचज़ है और 1.16 इसकी वेट है, थोड़ा सा मोटा है यहाँ से। साइड्स की बात करें तो रियर जो है यूनॉच्ड है और फ्रंट जो है ब्लेड है और दो ये एडजस्टेबल है विंडेज के लिए। सिंगल एक्शन डबल एक्शन ट्रिगर है। उस ज़माने के अंदाज से आप के लिहाज से आप देखिए तो इसमें decocker भी है। तो बड़ा ज़बरदस्त फ़ीचर्स हैं, मैं इससे बड़ा इम्प्रेस हुआ हूँ। और सवाए गालबन इन ग्रिप्स के बाकी बहुत ज़बरदस्त कंडीशन में है, रियली इम्प्रेसिव। मैंने इसको खोल के भी देखा तो बैरल भी बड़ी अच्छी कंडीशन में थे। या तो ये शायद यूज़ बहुत कम हुआ और या बिल्कुल ही यूज़ नहीं हुआ बैरल जो भी है। तो चेक कर लेते हैं। चैम्बर एम्प्टी है। सिंगल एक्शन में ट्रिगर आप देखें तो बहुत ही स्मूथ और छोटी सी पुल है और रीसेट आप देखें तो बहुत इम्प्रेस होता है बंदा, ज़बरदस्ती, क्या बात है। और आप डबल एक्शन की बात से पहले हम ये करें, decocker आपको करके देखें। ये देखें इसका मैनुअल decocker है। हैमर ड्रॉप हो गया है। आपने जब फायर करना है, ट्रिगर इनेबिट हुआ हुआ है, आपने फायर करना भी डबल एक्शन में भी हो सकता है, सिंगल में भी, आपकी मर्ज़ी है। तो डबल एक्शन में फायर करके देखें तो पुल बड़ी लंबी और सख्त है लेकिन बिल्कुल स्मूथ है। बड़ी इंप्रेसिव बात है इस पिस्टल की, उस ज़माने का बना हुआ और आजकल के लिहाज से मेरे ख्याल में बहुत ज़बरदस्त डिज़ाइन है। अच्छा, दूसरी बात इसमें यह है कि मुख्तलिफ़ कैलिबर्स में भी आया। पहले 9mm में तो आया ही है, 22 LR और गालबन 30 में भी आया। रिकॉल बड़ा लो है, मैंने एक आध दफ़ा फायर करके देखा और अच्छा रियली मज़ा आया फायर करके। सिर्फ इसमें एक प्रिकॉशन है कि आप इससे हॉट या प्लस PMO जो होता है वो यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो इस ज़माने में POF के बेतहाशा भी मिल रहे हैं 1Z के राउंड्स, वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं और वो बड़ा ठीक ठाक चलता है। फ्रांस और जर्मनी और मुख्तलिफ मुल्कों में बनाया गया, तकरीबन 1.2 1.1 मुख्तलिफ फिगर्स आते हैं, इतने 1.2 मतलब 11-12 लाख पिस्टल बना टोटल और बहुत अरसे तक इस्तेमाल हो रहा था, हमारी फ़ौज भी करती रही। बड़े इम्प्रेस हुआ मैं इसे देख के कि जिस ज़माने में बनाया गया और अभी तक वो चल रहा है।
ऑल मेटल पिस्टल। ये स्लाइड मैंने पहले भी बताया कि एल्युमिनियम की ये इसका फ्रेम है और ऊपर स्लाइड जो है वो मेटल है, स्टील का है। कुछ ऐसे ग़ालिबन जो प्री वॉर थे 60s के, तो वो उनमें स्लाइड जो थे वो फ्रेम जो थे वो एल्युमिनियम के आए। तो एल्युमिनियम फ्रेम वाले जितने भी हैं उनको 1Z राउंड आप यूज़ करते होते हैं। तो खोलने का प्रोसीजर बड़ा सिंपल है जी, कि आप इसको स्लाइड रैक करके स्लाइड स्टॉप को इंगेज करते हैं, इस लीवर को घुमाते हैं, ये यहाँ पे ये कट इसका साथ लाइन हो जाता है। उसके बाद आप इसको स्लाइड रिलीज़ करके ट्रिगर प्रेस करें और ये पिस्टल खुल जाता है। बड़े मज़े की बात ये है कि उसमें रिकॉयल स्प्रिंग बड़ा देखें, एक बड़ा कोई यूनिक डिज़ाइन है, डबल किस्म के हैं जो आई डोंट नो क्या उनकी किस तरीके से क्या इंजीनियरिंग थी या जो था, लेकिन बड़ा ज़बरदस्त। और ये आ गया जनाब आपका बैरल, और ये इसका लॉकिंग मैकेनिज़्म है और बड़ी अच्छी कंडीशन में बैरल है। स्लाइड भी आप देख लीजिए। तो ये बैरल को लॉक करके और फिर स्लाइड फ्रेम में इंसर्ट किया और दोबारा पिस्टल को इधर स्लाइड स्टॉप इंगेज करके वापस करके और पिस्टल जोड़ गया। तो मोटी मोटी बातें यही थी। इम्प्रेसिव डिज़ाइन, और मेरे ख्याल में किसी ज़माने मैंने देखा था दरे में पेशावर में ये 15-20 हज़ार के मिल जाते थे, अभी मालूम नहीं है क्या हालात हैं। ये बेसिकली मैं इसको कहूँगा एज ए कलेक्टर आइटम है। कोई आप मे बी कोई हों भी ऐसे लोग जो शायद चाहें कि उसको एज ए अपना वेपन यूज़ करें, लेकिन काफ़ी पुरानी चीज़ है तो कदर इसलिए करनी चाहिए कि बड़ी इसने शायद जंगें देखी होंगी या नहीं भी देखी, तो काफ़ी पुराना सुपीरियर डिज़ाइन है जिस ज़माने का। तो ये छोटा सा रिव्यू था, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। तो फिर इंशाल्लाह किसी और रिव्यू के साथ आऊँगा। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।